सकेट है पानी सूख जाओ पर ये नहीं सूखेगा। अच्छा ये देखो कपड़ा माता वहाँ भी ये एक छोटी सी कुई है पास में, कोई है सब और इसमें बारू में पानी रहता है। ये ऊपर से नहीं बहता है, ऑटोमेटिक वहाँ से निकलता है। ये तो नीचे से आता है पानी को, वहाँ से आते हैं नीचे। अच्छा ये तो झरना का पानी है। अच्छा।